या निंदा से घबरा कर, कहते हैं ना कि हर कोई बुराई नहीं सुन सकता अपने, कि मेरे बारे में किसी ने गलत कैसे कह दिया, मेरे बारे में कोई कह रहा है तो क्यों कह रहा है। सबको बड़ी प्रॉब्लम होती है कि आखिर तुमने कहा क्यों मेरे बारे में। तो कहते हैं कि बहुत ही अच्छी लाइन है कि निंदा से घबराकर अपने लक्ष्य को ना छोड़े, क्योंकि जहां तुम्हारा सिलेक्शन हुआ, जहां तुम्हारी जीत निश्चित हुई, जहां उस लिस्ट में तुम्हारा नाम आया, उन निंदा करने वालों की राय अपने आप बदल जाएगी। याद रखना, जो आज तुमसे कह रहे हैं ना तुम नहीं कर पाओगे, कल को वही आकर के तुम्हारे रिजल्ट को देखकर बोलेंगे अरे शर्मा जी, हमने तो कहा था आपका बेटा ही टॉप करेगा, हमें तो पता था। सो इसीलिए सिर्फ खुद पे भरोसा रखो, अपने माँ बाप का साथ बनाए रखो और बढ़िया से सिर्फ अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। आई होप आप सभी बढ़िया तरीके से अपनी तैयारी को करेंगे। मिलेंगे